वेलकम टू माय न्यू वीडियो। इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ, अगर आप एम एक्स प्लेयर पे कोई भी वीडियो प्ले करते हैं और उस वीडियो में साउंड नहीं आता है, आवाज़ नहीं आती है, तो और स्क्रीन पे एरर आता है, दिस ऑडियो फॉर्मेट EAC3 इज़ नॉट सपोर्टेड, तो इसको कैसे रिजॉल्व करना है, तो वो सारे स्टेप्स इस वीडियो में मैंने एक्सप्लेन किए हैं रिजॉल्व करने के। तो आपको क्या करना है कि सबसे पहले इस यूआरएल पे जाना है और इस यूआरएल का जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप वहाँ से कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। तो इस यूआरएल पे क्या है कि आपको एक कोडेक फाइल डाउनलोड करनी है। तो स्टेप 3 के सामने एक ऑप्शन है XDA पेज लिखा हुआ है, उस लिंक पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप उस लिंक पे क्लिक करोगे तो आपको ये नेक्स्ट पेज पे लेके जाएगा और नेक्स्ट पेज पे क्या है कि आपको गिटहब का यूआरएल दिखेगा और इस गिटहब यूआरएल पे जाके आप जो है वो फाइल डाउनलोड कर सकते हैं। तो या इस पेज पे आप देख पा रहे हैं हियर ऑप्शन लिखा हुआ है, HERE लिखा हुआ है, तो आपको फर्स्ट हेयर ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप इस ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो आपको इस पे अपने जीमेल आईडी से लॉगिन करना पड़ेगा। जैसे आप जीमेल आईडी से लॉगिन करोगे तो आपको कोडेक फाइल का लेटेस्ट वर्जन दिखेगा। तो आपको यहाँ पे 1.24 1.25 ओल्ड वर्जन है, तो आपको लेटेस्ट वाला वर्जन 1.25 कोडेक फाइल का डाउनलोड करना है। जैसे आप लेटेस्ट वर्जन पे क्लिक करोगे तो आपको दो ऑप्शंस मिलेंगे, नॉट जिप फाइल और जिप्ड फाइल। तो आपको सेकंड वाला ऑप्शन जो है जिप्ड फाइल, इस जिप्ड फाइल पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो आपको मल्टीपल कोडेक फाइल के वर्जन्स मिल जाएंगे। तो आपको इसमें से कोई भी एक डाउनलोड करना है। तो ये फर्स्ट वाला जो जिप फाइल है mx_aio.zip, आप ये डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे आप इसको डाउनलोड करोगे तो आपको जो लास्ट में ऑप्शन है 3 बार आपको उस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको एक डाउनलोड का सेक्शन दिखेगा, उस डाउनलोड सेक्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप डाउनलोड पे क्लिक करोगे तो ये फाइल जो है डाउनलोड हो जाएगी और आप इसको डाउनलोड फोल्डर में जाकर देख सकते हैं। तो ये फाइल डाउनलोड होने के बाद जो है mx_aio.zip, ये मेरे डाउनलोड फोल्डर में फाइल डाउनलोड हो चुकी है। इसके बाद आपको क्या करना है, आपको एम एक्स प्लेयर पर जाना है और राइट साइड टॉप कॉर्नर में आपको ऑप्शन दिखेगा 3 बार, वहाँ पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो ऑप्शन दिखेगा टूल्स का, टूल्स पे क्लिक करना है। टूल्स पे क्लिक करने के बाद आपको ऑप्शन दिखेगा सेटिंग्स का लास्ट में, तो आपको सेटिंग्स पे क्लिक करना है। सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद आपको ऑप्शन दिखेगा लिस्ट प्लेयर डिकोडर, तो ये जो थर्ड ऑप्शन है डिकोडर का, तो आपको डिकोडर पे क्लिक करना है। डिकोडर पे क्लिक करते ही आपको क्या करना है, स्क्रॉल डाउन करना है और इस लास्ट में ऑप्शन दिखेगा कस्टम कोडेक का, तो आपको कस्टम कोडेक पे क्लिक करना है। कस्टम कोडेक पे क्लिक करते ही जो फाइल आपने डाउनलोड करी थी उस लोकेशन पे जाना है। mx_aio.zip फाइल मैंने डाउनलोड करी थी, तो इस लोकेशन पे जाके आपको इस फाइल को सिलेक्ट करना है। जैसे आप इसको सेलेक्ट करते हो तो एम एक्स प्लेयर जो है रीस्टार्ट होगा। तो जैसे आप इसको सेलेक्ट करने के बाद जो है एम एक्स प्लेयर रीस्टार्ट हो जाएगा। तो आपको एम एक्स प्लेयर रीस्टार्ट करने के बाद आप कोई भी वीडियो प्ले कर सकते हो जिसमें आवाज़ नहीं आ रही थी, जिसमें एरर आ रहा था दिस ऑडियो फॉर्मेट EAC3 इज नॉट सपोर्टेड, वो एरर अब नहीं आएगा और वीडियो में आवाज़ आ जाएगी, साउंड आ जाएगा। तो ये एक वीडियो मैं प्ले करने जा रहा हूँ। जैसे मैं वीडियो प्ले करूँगा, पहले आवाज़ नहीं आ रही थी, अभी इस वीडियो में आवाज़ आ जाएगा। तो चलिए इसको प्ले करके देखते हैं। हमारा उद्देश्य किसी भी जाति, धर्म या वर्ग को ठेस पहुंचाना नहीं है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, काइंडली लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब टू माय चैनल।